किसी के सामान को चुराते हैं तो ये भूल जाते हैं कि भगवान हमें नहीं देख रहा है। भगवान उस समय भी देख रहा है। जब आप चोरी करते हो ना तो भगवान उस समय भी देखता है, और जब आप पुण्य करते हो उस समय भी भगवान देखता है। जब आप पाप करते हो भगवान उस समय। हाय दोस्त, मैं आपका चैनल मिर्जा सर क्लासेस में मैं आपका स्वागत करता हूं। और कैसे हैं दोस्त? आई होप कि आप अच्छे होंगे और मैं कामना करता हूं कि आप सब अच्छे रहें, बेस्ट रहें और स्वस्थ रहें। तो मेरे दोस्त, ये वीडियो आप सब के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताऊंगा मनुष्य के फितरत के बारे में। मतलब आज के डेट में मनुष्य का क्या फितरत बन चुका है वो मैं बताऊंगा। इसलिए मेरे दोस्त ध्यान से सुने और समझें, और जो पॉइंट मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा वो सारे पॉइंट्स को आपको फॉलो करना है। ओके मेरे दोस्त, तो सुनिए, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, वैसे एक बात और कहना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। मेरे दोस्त, इससे आपको बेनिफिट ये होगा कि जैसे ही चैनल पर वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। मेरे दोस्त, बहुत अच्छी बात है, इसलिए सब्सक्राइब करके जरूर रखें। फायदा आपको ही है, और वैसे आपके जेब से कुछ नहीं जाता, मेरे जेब में कुछ भी नहीं आता। बस सब्सक्राइब कर लें, इससे फायदा आपको होने वाला है। ओके मेरे दोस्त, सबसे पहला पॉइंट ये मैं आपको बताऊंगा कि मनुष्य की फितरत के बारे में, कि प्रार्थना करते समय वो ये समझता है कि भगवान हमें देख रहा है। होता क्या है कि जब हम प्रार्थना करते हैं, भगवान से प्रार्थना करते हैं, भगवान ऐसा वैसा ये वो, ठीक है, भगवान से जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम सोचते हैं कि भगवान हमें देख रहा है। और वो जब निंदा करते हुए ये भूल जाता है कि भगवान हमें, मतलब निंदा मतलब समझ रहे ना, जलन, ईर्ष्या। जब हम प्रार्थना करते हैं कि भगवान हमें ये दे दो, भगवान हमें वो दे दो, भगवान मेरे साथ ऐसा कर दो, मेरा हेल्प कर दो भगवान, जब ऐसा करते हैं तो हम सोचते हैं, मतलब प्रार्थना करने वाले, कि भगवान हमें देख रहा है ऊपर से और हमें देगा जो हमने प्रार्थना किया है। और जब हम निंदा करते हैं ये भूल जाते हैं कि भगवान हमें नहीं देख रहा है। मेरे दोस्त, भगवान हर समय आपको देख रहा है। आप अच्छा कर रहे हो, बुरा कर रहे हो, सब टाइम। ईर्ष्या किसी से कर रहे हो उस समय भी, आप किसी से जल रहे हो, किसी से जलन कर रहे हो उस समय भी, और किसी का हेल्प कर रहे हो उस समय भी। इसलिए मेरे दोस्त, ये बात आज के डेट में मनुष्यों की फितरत है ये। एंड सेकंड पॉइंट, पुण्य करते समय ये समझता है कि भगवान हमें देख रहा है। कहने का मतलब ये कि जब हम किसी का हेल्प करते हैं, पुण्य करते हैं, मतलब किसी गरीबों का मदद कर देते हैं, किसी को कुछ हेल्प चाहिए मतलब हम दे देते हैं, तो उसमें बड़ी इससे देते हैं कि चलो मैं हेल्प कर रहा हूं, भगवान तो देख रहा है ना, चलो मैं हेल्प कर रहा हूं। ये सोचते हैं हेल्प करते समय भगवान देख रहा है ना मैं, कि मैं हेल्प कर रहा हूं। और वही पाप करते समय भूल जाते हैं कि भगवान हमें नहीं देख रहा है। किसी का पैसा लूटते समय नहीं सोचता नहीं कि भगवान हमें देख रहा है। किसी का जमीन हड़पने के वक्त नहीं सोचता कि हमें भगवान देख रहा है। किसी का बेईमानी करने के वक्त ये नहीं देखता कि भगवान हमें देख रहा है। किसी का मर्डर करने का साजिश है, ये नहीं देखता है कि भगवान हमें देख रहा है, मैं ये साजिश कर रहा हूं। तो मतलब पुण्य करते समय लगता है कि भगवान हमें देख रहा है, चलो बहुत अच्छी बात है, गुड। और जब पाप करते हैं तो सोचते हैं कि भगवान हमें देख ही नहीं रहा है, भूल जाते हैं। मेरे दोस्त, ऐसा कैसे हो सकता है? जब आप ये सोच रहे हो कि पुण्य करते समय हमें भगवान देख रहा है, तो पाप करते समय क्यों नहीं सोचते हो कि भगवान हमें देख रहा है? मेरे दोस्त, उस समय भी आपको भगवान देखता है। दान करते समय समझता है कि भगवान सब में बसता है। हाँ, अगर दान कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल ये किसी को हम दान कर रहे हैं, तो सोचते हैं कि भगवान सब में बसता है, चलो दान कर रहे हैं ना, तो भगवान सब में बसता है, बहुत अच्छी बात है, गुड, हम दान कर रहे हैं ना। दान करते समय सोचते हैं कि भगवान सब में बसता है। और चोरी करते समय, जब हम कोई चीज दान करते हैं, अपनी घर की चीज, कोई फकीर आते हैं या कोई मंदिर से आते हैं, मस्जिद से आते हैं, जब हम वहां दान करते हैं सोचते हैं भगवान बसता है, भगवान तो देख रहा है ना, वहां पे दान कर रहे हैं हम। लेकिन जब हम किसी के घर में चोरी करते हैं, किसी के सामान को चुराते हैं, तो ये भूल जाते हैं कि भगवान हमें नहीं देख रहा है। भगवान उस समय भी देख रहा है। जब आप चोरी करते हो ना तो भगवान उस समय भी देखता है, और जब आप पुण्य करते हो उस समय भी भगवान देखता है। जब आप पाप करते हो भगवान उस समय भी देखता है। जब प्रार्थना करते हो भगवान उस समय भी देखता है। निंदा करते हो भगवान उस समय भी देखता है। आपको भूलना नहीं चाहिए। और मेरे दोस्त, पता है आपको, आज के डेट के इंसानों की फितरत है ये, मनुष्य का फितरत बन चुका है ये।
बुरे टाइम के समय में उनको लगेगा मैं बुरा टाइम काम कर रहा हूं, मैं जिना कर रहा हूं, मैं ये कर रहा हूं, मैं वो कर रहा हूं, मैं चोरी कर रहा हूं, मैं पाप कर रहा हूं, भगवान तो नहीं देख रहा है। मैं किसी का बेईमानी कर लिया, किसी का जमीन हड़प लिया, भगवान तो नहीं देख रहा है। और अच्छा करते समय क्या अच्छा, किसी को दान कर दिया तो बहुत अच्छी बात है, चलो भगवान तो हमें देख रहा है ना, मैं अच्छा कर रहा हूं। और लोगों का 10 बीघा जमीन हड़प लिया और उसमें भगवान नहीं देख रहा है। मेरे दोस्त, एक बात याद रखें आप, हर समय भगवान आपको देख रहा है। अल्लाह हर समय आपको देख रहा है। अच्छा कर रहे हो तब भी, बुरा कर रहे हो तब भी। इसलिए मेरे दोस्त, आप ये ना भूलें, ये वैसे मनुष्य का फितरत बन चुका है, ये कलयुग है। और एक बात बताना चाहूंगा मेरे दोस्त, यहां पे याद रखें आप कि भगवान आपको हर समय देखता है। इसलिए आप जरा सा, वैसे ये तो मनुष्यों की फितरत है, लेकिन मेरे दोस्त आप समझदार हैं, आपको इतना सेंस जरूर होगा। और ये वीडियो को देखने के बाद शायद आपके अंदर ये अगर होगा पहले से, तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। वैसे आपको सबको समझना चाहिए। और पर्सनली मैं आपको ये कह रहा हूं मेरे दोस्त कि ये वीडियो को आप पूरे वायरल कर दो, हर एक प्लेटफॉर्म पे दिखना चाहिए, हर एक सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे ये वीडियो दिखना चाहिए, हर एक घर के एंड्रॉयड फोन पे, हर एक यूट्यूब के अकाउंट पे ये वीडियो जरूर शेयर करना चाहिए मेरे दोस्त। आपका कर्तव्य बनता है कि ये वीडियो जरूर शेयर करो, क्योंकि हो सकता है कि इससे ये वीडियो को देखने के बाद कुछ लोगों को समझ आ जाए इन चीजों की। इसलिए मेरे दोस्त, आप ये वीडियो पूरा फैला दो, हर जगह फैला दो, हर एक सोशल मीडिया पे ये दिखना चाहिए, हर एक के हाथ में ये वीडियो देखना चाहिए मेरे दोस्त। इसलिए आप सबका कर्तव्य है ये वीडियो को शेयर करना। ओके मेरे दोस्त, तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।